तो दोस्तों वीडियो ज़रा आखिर तक देखे गाइस। दोस्तों बहुत प्यारी वीडियो है भाई, कैसे एनिमल से कैसे प्यार करने का है ये वीडियो में देखने को मिलेगा। तो फर्स्ट तो ये बहुत डरता रहा है, जैसे कितना बड़ा मच्छी है भाई। तो क्या एनिमल है भाई, ये डायनासोर का सेंस है बाप भाई। क्या जाना भाई, देखिए इससे शायद पुश मान लेगा भाई। वैसे तो गैस इससे शायद उसका दोस्ती हो जाए लास्ट तक भाई। वीडियो पूरा देखे लास्ट तक, और गैस वीडियो को शेयर करें गैस, और चैनल को सब्सक्राइब करें, प्लीज़ सपोर्ट करें। और दोस्तों भाई क्या एनिमल है ये पता नहीं, लेकिन वीडियो तो बहुत प्यारी था गैस। शेयर करें और लाइक करें, कमेंट में बताना भाई वीडियो कैसा लगा। और मेरा नया चैनल है तो सपोर्ट करें।